नमस्कार मित्रों। आजकल कोरोना वायरस का डर लोगों के बीच बहुत तेज़ी से फैल रहा है। लोग जरा सी सर्दी खांसी होने पर डरे जा रहे हैं और उन्हें भय सता रहा है कि कहीं उन्हें भी कोरोना वायरस का प्रभाव तो नहीं हो रहा है। मित्रों, जिन लोगों को सर्दी खांसी बहुत जल्दी पकड़ते हैं या जिन लोगों को बहुत लंबे समय से सर्दी खांसी है और दवाइयाँ लेने के बावजूद भी उनकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, तथा जो लंबे समय से ऐसी समस्याओं से परेशान हैं, वो लोग घरेलू उपाय थोड़े करेंगे तो उनको तत्काल प्रभाव से खांसी के ऊपर इसका इलाज हो जाएगा और खांसी जल्दी ठीक हो जाएगी। आपको करना यूँ है कि जब आप सुबह उठते हैं तो एक टोप के अंदर आप दिन भर में जितना पानी पीते हैं उतना पानी आप बॉईल कीजिए, गर्म कीजिए और दिन भर आप उसी पानी को पीजिए। तो इससे आपको 40% तत्काल प्रभाव से खांसी कम हो जाएगी। आप गर्म किया हुआ पानी दिन भर पिएंगे तो आपकी खांसी एकदम से रुक जाएगी। 40% इसका प्रभाव पड़ेगा। बाकी आपको 40% प्रभाव के लिए दूध से बनी हुई जितनी भी चीज़ें हैं, जैसे कि घी है, चाय है और भी दही है, छाछ है या दूध से बनी हुई मिठाइयाँ हैं, इन सबको आप खाना बंद कर दीजिए। अगर आपको सर्दी या जुकाम है या आपको खांसी है और ठीक नहीं हो रही है तो आप दूध से बने हुए सभी पदार्थ खाना बंद कर देंगे तो आपकी खांसी तेज़ी से ठीक हो जाएगी और आप तुरंत एक 24 घंटे के अंदर अपने शरीर में इसका प्रभाव आप देखेंगे कि खांसी काफ़ी कम हो गई है आपको। तो मित्रों, गर्म किया हुआ पानी उबाल कर दिन भर पीजिए और दूध से बनी हुई सारी चीज़ें आप बंद कर दीजिए। आपकी खांसी 24 घंटे के अंदर गारंटी के साथ ठीक हो जाएगी। और जो लोग चाय पीते हैं उनको चाय की जगह पर गर्म पानी के अंदर चाय पत्ती के साथ में काली मिर्च और अदरक डाल के गुड़ के साथ में उबाल कर पीने से तो चाय का मज़ा भी आ जाएगा और खांसी एकदम तेज़ी से ठीक हो जाएगी और अंदर सिस्टम के अंदर बहुत तेज़ी से सुधार होगा खांसी का। तो नमस्कार मित्रों, जय श्री कृष्ण।